Hi, welcome to this session on pig operators. In this session, we will discuss use of different pig operators on sample database. We will discuss its implementation. Let's start this session. So in order to start a pig, the mode is called as interactive mode. So you can work in a pig in interactive mode, or another is a batch mode. In batch mode, you have to create a file which contain a group of different scripts. There is a script which contain multiple commands, and you can execute that script file as a single program. That mode is called as a batch mode. Another mode is called as an interactive mode, where you submit one command and check its output. Then you submit another and so on. So here we are working in interactive mode. And in order to start the pig from localhost, the simple is you need to write pig. So then pig will be start, and the interface is called as grunt interface. For example, this is my localhost terminal window. We have just type pig and start. This grunt shell, you can type any Hadoop command. So all the Hadoop commands are directly available, and you can execute those commands at grunt shell itself. For example, we know that fsls is used to see the list of files which is available at that particular shell. So this is the interface which we get, and what I am telling that ke jo bhi hamare paas Hadoop ki command hai wo aap yahan pe HDFS ki command jo hai wo directly is interface pe bhi run kar sakte hain. Aur we know that ke ye sari command fs se shuru hoti hain. Uske baad ls command kis liye thi? List of files ko check karne ke liye. To aap dekhte hain ki jab aap fs ls karenge to aapko is shell पे जितनी भी अवेलेबल फाइल्स हैं उनके जो कंटेंट हैं वो डिस्प्ले करेगा. एंड यू कैन चेक दैट आई हियर हैव एस टी यू डॉट टेक्स्ट, आउटपुट डॉट टेक्स्ट, डिपार्टमेंट डॉट टेक्स्ट. सो ऑल दीज फाइल्स शुड बी अवेलेबल एट योर Hadoop प्लेटफॉर्म, तभी ये जो फाइल है वो डेटा में लोड हो जाएगी. तो वहाँ पे हाइव में था कि आप यू कैन टेक द फाइल फ्रॉम लोकल पाथ इटसेल्फ, लेकिन यहाँ पे आपको वो फाइल को पहले लोड करना पड़ेगा अपने HDFS file system. And once it is loaded into HDFS file system, then you can process it, then you can load it, and then you can manipulate it. So here I have already copied one file from my local disk to HDFS format, and the file is stu.txt. So these are the content of it, this file, which contain three fields separated by tab. First is roll numbers, second one is name, and third one is a GPA. So mere paas teen field hai jinme maine ye data already स्टोर किया है. सो ये फाइल आपके पास कहाँ होनी चाहिए? HDFS फाइल सिस्टम में होनी चाहिए. और अगर HDFS फाइल सिस्टम में आपको फाइल को लेना लेके आना चाहते हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा? पहले तो जो आप फाइल क्रिएट करेंगे वो लोकल फाइल सिस्टम में क्रिएट होगी, तो वो भी एक बार हम चेक कर लेते हैं कि किस तरह से करना था. तो मान लीजिए ये मेरे पास लोकल फाइल सिस्टम है और इसमें मेरे पास एक फाइल पड़ी थी stu.txt नाम से. तो आपका पहला काम क्या होगा? इस फाइल को जो लोकल फाइल सिस्टम में stu.txt फाइल पड़ी है उसको कहाँ से मूव करना है? उसको मूव करना है आपको लोकल फाइल सिस्टम से HDFS के फाइल सिस्टम में. तो उसको मूव करने के लिए जो आपकी कमांड रहेगी वो कौन सी रहेगी, याद है आपको? सपुट कमांड होगी, जो आपको फाइल सिस्टम से आप होम ट्रेनिंग में से फाइल को पिक करेंगे और अपने जो HDFS का फाइल सिस्टम है उसमें इस फाइल को डाल देंगे. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेरे पास लोकल फाइल सिस्टम है उसका अगर मैं PWD करूँगा तो क्या होगा? सुप्रिंट करंट वर्किंग डायरेक्टरी. तो ये मुझे बता रहा है कि ये जो मैं वर्किंग डायरेक्टरी है वो मेरी होम और ट्रेनिंग है. सो होम ट्रेनिंग में मेरे पास जो फाइल पड़ी हुई है वो stu.txt है. तो आपको करना क्या होगा, जो stu.txt फाइल है इसको आपको यहाँ से उठा के अपनी जो स्क्रिप्ट है HDFS प्लेटफॉर्म है उसके ऊपर इसको मूव करना होगा. सो यू नीड टू एग्जीक्यूट दिस कमांड fs put to home to this. सो ये फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रही थी तो इट शोज दैट फाइल ऑलरेडी एग्जिस्ट, अदरवाइज द फाइल विल बी क्रिएटेड ऑन दैट पर्टिकुलर पाथ. सो वंस यू हैव दैट पर्टिकुलर फाइल देन यू कैन स्टार्ट मैनिपुलेटिंग दैट डेटा ओवर grunt shell. सो हाउ टू मैनिपुलेट दैट डेटा, राइट डाउन ऑन योर नोटबुक. सो फर्स्ट स्टेप विल बी लोड द डेटा फ्रॉम ए फाइल. And to load the data from a file, we have to use load instruction. And you can first understand the command. So it is load a equal to load stu.txt
as roll number, name and GPA. So these will be the fields, roll number, name, GPA. It will take the data from stu.txt and load it into one variable, that is A. So A is actually a buffer where the data will be loaded from stu.txt, which will be contained roll number, name and GPA. So let's execute it. So this file ko humne load kiya stu.txt as roll number, name, GPA. मैंने columns के name specify किए और उसके बाद इसने जो data था वो A में load कर दिया. अब A में data आया या नहीं आया उसको check करने के लिए हमारे पास जो command है वो dump command है. So dump A will show me all the contents which is loaded into buffer A. So A में हमारे पास क्या गया होगा, अभी बताइए क्या गया होगा. A में student के सारे contents चले गए होंगे which will include roll number, name and GPA. So let's check that. सो मैंने जो कंटेंट है वो लोड किए ए बफर में और उस बफर के जो कंटेंट है उनको डंप कर रहा हूँ और उसके बाद जो आउटपुट है वो मेरे पास STU फाइल के कंटेंट अवेलेबल हो जाएंगे और ये दिखा देगा कि जो STU फाइल है ये ए में लोड हो चुकी है. सो इट विल टेक सम टाइम, सो वी विल कम बैक आफ्टर सम टाइम. सो वंस फाइल इज लोडेड वी हैव अनदर ऑप्शन टू लोड द फाइल वेयर वी कैन स्पेसिफाई द डेटा टाइप्स, बट इट इज ऑप्शनल. यू कैन स्पेसिफाई दैट रोल नंबर इज ऑफ इंट टाइप, नेम इज ऑफ करेक्टर एरे टाइप और जी पी ए इज ऑफ फ्लोट टाइप, बट इट इज ऑप्शनल. ऑटोमेटिकली टेक द डेटा टाइप विच इज गिवन बाय द कॉरस्पॉन्डिंग कॉलम्स. सो यू कैन ऑल्सो असाइन द डेटा टाइप, बट सिंपली यू कैन राइट रोल नंबर, नेम एंड जी पी ए एंड स्टार्ट वर्किंग ऑन दैट वे ऑल्सो. So you can check, this is the output 1201 Gopal 3.5, 1202 Manisha 5.0 and so on. So I have 8 records from 1201 to 1208. So mere paas 8 records jo hai isme available hai aur unke jo content hai wo yahan pe dump ho. Now ab is data ke upar hum kaun se operators laga sakte hain, aaj ki jo hamari discussion hai that is on operators. So it has very powerful inbuilt operator and one first such operator is called as filter operator. So you can write down on your notebook filter operator. So filter operator is used to select the tuples from a relation based on specified condition. So jaise where condition hoti thi, yahan pe hamare paas kya hai, filter hai. Aur aap kisi bhi relation ke content ko filter karke kisi dusre relation mein dal sakte hain. Yahi humne padha tha kal कि आप एक की आउटपुट को दूसरे की इनपुट बना सकते हैं. तो द आउटपुट ऑफ दिस फिल्टर ए जी पी ए ग्रेटर देन 4.0 विल बिकम द इनपुट ऑफ बी. सो बी में क्या जा रहा है, बी में हम ए को फिल्टर करके कौन सी वैल्यूज को फिल्टर कर रहे हैं, जहाँ पे जी पी ए ग्रेटर देन 4.0 था. तो सिस्टम विल एबल टू अंडरस्टैंड दैट व्हाट इज जी पी ए बिकॉज आपने शुरू में उनके कॉलम्स के नेम स्पेसिफाई किए थे. सो लेट्स एग्जीक्यूट दिस कमांड. सो आपने यहाँ पे बी के ऊपर एक फिल्टर स्पेसिफाई किया और उसमें आपने बताया कि बी में वो ए के कंटेंट जाएंगे जिनका जी पी ए 4 से हाई है. कितने रिकॉर्ड्स आपको मिलने चाहिए जब आप बी को डंप करेंगे, सारा देखते हैं फिल्टर का. तो आप चेक कर सकते हैं, इसमें आप देखिए 4 रिकॉर्ड आए और वही रिकॉर्ड है जिनका जी पी ए जो था मेरे पास 4 से अबव था. इट इज़ वेरी सिंपल. सो नेक्स्ट ऑपरेटर इज फॉर ईच ऑपरेटर. यू जस्ट राइट डाउन फर्स्ट लाइन ऑन योर नोटबुक. सो फॉर ईच ऑपरेटर is used to perform data transformation based on columns for each row. It is used to perform data transformation based on the columns of each row. So data transformation based on the column of each row. हर row के records को process करेगा, उसके ऊपर transformation perform होगी और उसके results को ये store करके process करेगा. So example में था display the name of all students in upper case. जितने भी नेम हमने स्टोर किए हैं हमने मिक्स केस में स्टोर किए हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि वो डिस्प्ले करे किस में, अपर केस में. तो आपको क्या करना होगा, डेटा लोड करने के बाद उसके ऊपर फॉर ईच रो फंक्शन ऑपरेटर यूज़ करते हुए आपको उसकी हर वैल्यू उसके नेम को अपर केस में कन्वर्ट करना होगा. और अपर में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास जो फंक्शन है वो है अपर. सो आप पढ़िए, ए इक्वल टू लोड स्टूडेंट टेक्स्ट एज दिस. तो ये तो हमने ऑलरेडी किया हुआ है, ए में हमारे पास फाइल पड़ी हुई है, लेकिन बी में अब क्या डाल रहा है, ये For each A, generate upper name. Name is a column. So हर row के लिए ये उसको upper case में convert करके B में store करेगा और बाद में आप B की value को क्या कर सकते हैं, dump कर सकते हैं.
करके देखते हैं. सो मैं दोबारा से बी ही यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि वो इस केस में जो प्रीवियस बी है उसको ओवरराइड कर देगा और नए बफर में ये वैल्यू उसको स्टोर कर देगा. सो एग्जीक्यूटेड फॉर ईच ए जनरेट अपर नेम एंड देन डंप बी. सो नाउ यू कैन चेक जितने भी आपके पास नेम थे वो अपर केस में कन्वर्ट हुए और उसको यहाँ पे हमने डिस्प्ले कर दिया. सो नेक्स्ट इज ग्रुप ऑपरेटर. राइट डाउन ऑन योर नोटबुक. ग्रुप ऑपरेटर इज यूज टू ग्रुप द डेटा ऑन ए कॉलम. सो दिस विल बी इंटरेस्टिंग टू नोट द आउटपुट ऑफ दिस ऑपरेशन. सो ग्रुप, जैसे ग्रुप बाय क्लॉज थी सीक्वल में हमारे पास, तो यहाँ पे आपके पास है ग्रुप ऑपरेटर. ये आपके जो भी वैल्यूज हैं उनको ग्रुप कर देगा और यहाँ पे ये बोल रहा है ग्रुप टपल्स ऑफ स्टूडेंट्स बेस्ड ऑन देयर जीपीए. सो जिनका सेम जीपीए है उसको ग्रुप कर दे. तो जिनका 5 है उनका एक ग्रुप बन जाए, जिनका 4 है उनका ग्रुप बन जाए, जिनका 3.5 है उनका एक ग्रुप बन जाए. तो इट विल मेक ए ग्रुप ऑन देयर जीपीए. सो वी ऑलरेडी हैव ए. सो लेट्स नाउ यूज बी. ग्रुप ए बाय जीपीए. सो ग्रुप ए बाय जीपीए. देन आपको मैं दोनों कंटेंट एक बार दिखाता हूँ. डंप ए अगर करते हैं तो ए के कंटेंट आपको मिलेंगे और आप समझ पाएंगे कि हमारे पास जो ए है उसमें कौन कौन से कंटेंट अवेलेबल थे. और फिर उसके बाद जब हमने ग्रुपिंग की है जीपीए फील्ड के ऊपर, तब हमारे पास आउटपुट किस तरह से रहेगी. सो डंप ए की आउटपुट ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है. यू कैन चेक फ्रॉम हियर कि आपके पास कुछ रिकॉर्ड्स हैं, 2 रिकॉर्ड है जिनका जीपीए 3.5 है. देयर आर 2 रिकॉर्ड्स व्हिच हैव ए जीपीए ऑफ 4. देयर आर 2 रिकॉर्ड्स ऑफ जीपीए 5 एंड 1 रिकॉर्ड फॉर जीपीए 6. तो ये अब इनके ऊपर ग्रुपिंग करेगा और उसकी बेसिस के ऊपर रिकॉर्ड दिखाएगा. तो ये डंप ए था विदाउट ग्रुप. और अगर ग्रुपिंग की आउटपुट देखनी होगी तो हम डंप बी करेंगे और ये हमें ग्रुप बना के उसकी आउटपुट को शो करेगा. इट इज़ इंपॉर्टेंट टू नोट दैट कि जो भी हम ऑपरेशन कर रहे हैं ये पीछे ऑटोमेटिकली मैप रिड्यूस में कन्वर्ट हो रहे हैं. ये मैपर और रिड्यूसर इसको परफॉर्म करेगा और ग्रुपिंग परफॉर्म कर रहा होगा और उसके बाद जो भी आउटपुट है वो आपको डिस्प्ले हो रही होगी. तो अगर आप जॉब्स चेक करेंगे तो जॉब्स ऑटोमेटिकली मैप और रिड्यूस में इस समय कन्वर्ट हो रही होंगी और उसके बाद जो आपको फाइनल आउटपुट है ये डिस्प्ले हो रही है. सो दिस इज द आउटपुट एंड जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस आउटपुट. सो डंप बी, इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग. यू कैन चेक दैट 3.5, 2 स्टूडेंट्स हैव ए जीपीए ऑफ 3.5, 1201 एंड 1207. 4, 2 स्टूडेंट्स 4.5, this bag 5, another bag, and for 6 this is the another bag. So curly brackets for bag. So it create a one bag which contain 2 records. This is the bag which contain 2 records. This is the bag which create 2 records. और यहाँ पर हमने grouping use किया और ये group करके आपको जितनी भी unique आपके पास GPA थे उतने group से create कर रहा है. So we have unique GPA of 3.5, 4, 4.5, 5 and 6 और उसके corresponding जितने भी records थे उनको ये display कर रहा है. And this is very powerful operator called as ग्रुप ऑपरेटर्स. सो डिस्टिंक्ट ऑपरेटर इज यूज टू रिमूव डुप्लीकेट टपल्स. दिस ऑपरेटर वर्क ऑन इंटायर टपल एंड नॉट ऑन इंडिविजुअल फील्ड. क्योंकि जब भी आप इसको यूज करेंगे तो इसका सिंटेक्स है डिस्टिंक्ट ए. सो यू कैन चेक इट इज डिस्टिंक्ट ए. ए में पूरी रो है तो आपकी अगर फुल रो को ये डिस्टिंक्ट करेगा ना कि इंडिविजुअल कॉलम को चेक करेगा. अगर आपकी एक रो दूसरी रो से सिमिलर है तभी ये डिस्टिंक्ट में रो जो है वो रिमूव होगी. कॉलम अगर सेम है उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा. अगर आपकी दो रोज सिमिलर हैं तभी डिस्टिंक्ट ऑपरेटर उस रो को रिमूव करके आपको डिस्टिंक्ट रोज दिखाएगा. सो इट इज़ यूज टू रिमूव डुप्लीकेट टपल्स नॉट टू रिमूव डुप्लीकेट कॉलम्स. सो इट इज़ इंपॉर्टेंट टू आइडेंटिफाई द डिफरेंस बिटवीन डुप्लीकेट टपल्स एंड डुप्लीकेट कॉलम्स. सो अगर रोल नंबर सेम रिपीट हो रहा है लेकिन नेम उनका डिफरेंट है तो ये डुप्लीकेट टपल होगा या नहीं होगा. सो डुप्लीकेट टपल कब होगा, जब क्या सेम होगा, रोल नंबर भी सेम हो, नेम भी सेम हो और जीपीए भी सेम हो. तीनों चीज़ें सेम होंगी तभी डिस्टिंक्ट ऑपरेटर काम करेगा और आपको ये आउटपुट शो करेगा. सो सिंटेक्स इज वेरी सिंपल डिस्टिंक्ट ए. सो लेट्स एग्जीक्यूट इट. सो मेरे पास ऑलरेडी सारी डिस्टिंक्ट वैल्यूज हैं. ऑफकोर्स इट विल नॉट शो एनी डिफरेंस but if there are some rows which have same values then these rows will be removed when you use distinct operator. Next operator is limit. Limit operator is used to limit the number of output tuples.
For example, to display first three tuples from student relation, so you can simply use limit a3. So first three tuples jo hai sirf wahi b mein jayengi to limit a3, and then it is dump b. Write down next. Next operator is order by operator. So order by is used to sort a relation based on specific value. Display the name of students in ascending order. So you can just write order by name. So you can check here. ये तीन रिकॉर्ड हमें जो है वो डिस्प्ले कर रहा है विच इज फर्स्ट थ्री रिकॉर्ड्स. सो नाउ लेट अस यूज ऑर्डर बाय. सो बी इज इक्वल टू ऑर्डर ए बाय नेम. इट इज इंपॉर्टेंट कि अगर आपने मान लो यहां पे स्पेस नहीं दिया और ए इक्वल टू ऑर्डर बाय नेम लिखा, so then it will not work. So it is important to supply space in this. So देखिए यहाँ पे अगर space है equal के बाद then it execute. लेकिन अगर मैं ये space खत्म कर रहा हूँ so then this will not be recognized. So there is a syntax error. So this you should be careful in writing this. So now a order a by name and then it is dump b. क्या हुआ डम बी इट शोज एरर. व्हाई इट शोज एरर? क्योंकि बी जो है कैपिटल में होना चाहिए, डंप लोअर में. सो डंप लोअर में लिखा है चलेगा, लेकिन जो आपने वेरिएबल यूज किया है वो केस सेंसिटिव है. सो बी अपर केस में वैल्यू स्टोर की है तो डंप बी अपर में ही होना चाहिए. सो यू शुड बी केयरफुल अबाउट दीज टू पॉइंट्स व्हेन यू वर्क ऑन ग्रंट शेल. Join operator is used to join two or more relations based on the values in the common field. It always perform inner join. So मेरे पास जो student table है उसमें roll number name और GPA है, और जो department table है या department.txt file है उसमें roll number name और department number है, और मैं दोनों की information join करना चाहता हूँ. So of course they will be join on roll number. जहाँ पे roll number same होगा उसका ये joining condition बनाएगा और उसको join करके C में store कर देगा. So this is the output in sorted order based on the name. जो पिछली बार हमने order by clause चलाई थी उसकी output है ये. तो आप check कर सकते हैं order A by name and then dump B. तो यहाँ पे जितने भी names हैं वो हमारे पास sorted में arrange हो चुके हैं. अब हमें चाहिए था department table. तो एक बार check करते हैं हमारे पास table कौन कौन से हैं, यहाँ available भी है या नहीं है. So ls क्या करना था, fs minus ls. So I have one table called as dpt.txt. इसके कंटेंट कैसे चेक होंगे? तो आप देखिए यहाँ पे रोल नंबर है, यहाँ नेम है, और आगे एक डिपार्टमेंट नंबर लिखा हुआ है 1020. ये मान लो उसका डिपार्टमेंट नंबर है. सो मेरे पास जो डिपार्टमेंट है उसमें फर्स्ट इज रोल नंबर, सेकेंड इज नेम, एंड थर्ड वन इज डिपार्टमेंट नंबर. सो दैट्स वाई यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि जब डिपार्टमेंट का बी डिफाइन किया है तो फर्स्ट इज रोल नंबर, सेकेंड इज नेम, एंड थर्ड वन इज डिपार्टमेंट नंबर. A is already available, so now let us load the data in B. Then C, which is based on the joining, join A by roll number, B by roll number. Then क्या लिखेंगे हम, term C. Union operator. So union operator is used to merge the content of two relations. So merging और joining में difference है. जब आप join करते हैं तो जो common record है वो आपस में pair बनाते हैं और वो उसके corresponding output display करते हैं. For example मेरे पास यहाँ पे 8 record थे और ये 8 के 8 record आपस में pair बना रहे हैं और ये आपको output display कर रहे हैं. आप check कर सकते हैं 1201 गोपाल 3.5, ये जो record की तीन values हैं ये कहाँ से आ रही हैं, ए से फर्स्ट टेबल से आ रही है, और ये जो वैल्यूज है ये कहाँ से आ रही है, सेकंड से आ रही है. और उसने इसको दोनों को आपस में क्यों ज्वाइन कर दिया, क्योंकि दोनों का रोल नंबर सेम था. आप यूनियन करेंगे तब आपके पास अभी 8 आ रहे हैं, तो जब यूनियन करूंगा तो कितने रिकॉर्ड आएंगे बताएंगे, इस केस में क्या आएगा, डंप सी में आउटपुट में कितने रिकॉर्ड होंगे, 16 होंगे. पहले 8 रिकॉर्ड टेबल ए के,
और फिर आठ रिकॉर्ड बी के, तो ये उनको यू डंप करके एक में डिस्प्ले करेगा। और इसमें कोई कंडीशन ज़रूरी नहीं है कि रोल नंबर उनका सेम हो तभी वो पॉइंट में आएंगे, तभी ये मिलेंगे। और सो लेट्स चेक इट। सो हियर वी हैव फर्स्ट रिकॉर्ड ऑफ ए, देन दीज आर द रिकॉर्ड ऑफ बी, क्रॉस चेक करेंगे। सो आई जस्ट ऐड वन मोर पॉइंट, जो आप डंप कर रहे हैं यू कैन स्टोर द आउटपुट ऑफ डंप इन सम अनदर फाइल। फॉर एग्जाम्पल यू कैन राइट स्टोर सी इन टू आउटपुट डॉट टेक्स्ट, सो दिस विल स्टोर द आउटपुट इन सम टेक्स्ट फाइल एंड देन यू कैन विजुअलाइज, देन यू कैन यूज इट लेटर। सो फॉर एग्जाम्पल आप दो फाइल को मर्ज करके एक तीसरी फाइल बनाना चाहते हैं, सो दिस विल बी वेरी यूजफुल। आपने स्प्लिट ऑपरेटर इज यूज टू पार्टीशन ए रिलेशन इन टू टू और मोर रिलेशंस। Split is used to partition a relation into two or more relations. For example, split A into X if GPA is equal to 4.0 and Y if GPA is greater than 4. So, एक दो फाइल में टूट गया, एक X और एक Y में। X buffer में वो रिकॉर्ड आएंगे जिनका GPA 4 है और Y buffer में वो जाएंगे जिनका GPA greater than 4 है। So, आप चेक कर सकते हैं when I write dump X, this show the record of only two records with GPA 4. When I dump Y, it shows all those record where GPA is more than 4.0. So this explain the usage of this split operator. So now last operator is sample operator. It is used to select the random sample of data based on specified sample size. Random sample of data based on specified sample size. So sampling करने के लिए आप sample operator use कर सकते हैं। मैंने यहाँ लिखा b इज इक्वल टू सैम्पल ए वन, सो ये i नहीं है ये 1 है, तो 100% सैम्पलिंग की है तो b में सारे के सारे रिकॉर्ड चले गए क्योंकि सैम्पलिंग साइज 100% है। हियर 1 स्टैंड फॉर 100%। अगली स्लाइड में मैंने लिखा b इज इक्वल टू a सैम्पल a 0.9, तो 90% सैम्पलिंग की है। तो उस केस में आप चेक करते हैं कि जो टोटल 12 रिकॉर्ड थे उसमें से 1207 रिकॉर्ड सैम्पलिंग में नहीं गया, बाकी के जो रिकॉर्ड थे 7 वो सैम्पलिंग में बी में चले गए। तो उसके 90% रिकॉर्ड आगे बी में जाएंगे, आप सैम्पल साइज यहाँ स्पेसिफाई कर सकते हैं। अगले केस में हमने अगर सैम्पलिंग ए की 0.8 कर दी तो उसके 80% रिकॉर्ड, यानी कि यहाँ दो रिकॉर्ड कम हो गए हैं। आप चेक कर सकते हैं कि 6 और 8 ये दो रिकॉर्ड यहाँ मिस हैं और सैम्पलिंग में उन्होंने वो दो रिकॉर्ड निकाल दिए और वो आगे गया। एंड इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि जो सैम्पलिंग हो रही है ये रैंडम सैम्पलिंग हो रही है और आप जस्ट अपना सैम्पल साइज दे रहे हैं कि वेदर इट इज़ 100% 90% और 80%, आपका डेटा सेट उतने परसेंट रिड्यूस हो जाएगा। और अगर आप इसको 10% करना चाहते हैं या 20% करना चाहते हैं तो इन दैट वे यू कैन गिव दैट नंबर एज ए 0.1 0.2 0.9 एंड सो ऑन। 1 स्टैंड फॉर 100%। सो now let us summarize the concept we have learned in this session. In this session we have learned the concept of alt inbuilt operator, and in next session we will discuss the usage of evaluating functions, which include average, max, min and count functions. Thanks for watching this video.